Namaskar. The kids with me are no less than a tank. But this time it is not me who would be writing it, but these kids will be taking all of us to a joy ride, the joy of inclusion. Since yesterday we have been talking about all aspects of inclusion, and here is a small demonstration about inclusive education. We are from an organization named Aasthagram Trust Khargone, who was given the responsibility to run the hostel for children with a special need in Khargone district in 2011 under Inclusive Education for Disabled program in the Sarv Shiksha Abhiyan. Since 2005 in our country, this program has been launched. Our organization had established a special school for mentally challenged children in 2000, and we are still struggling to manage that successfully. So we had all our, and we had no experience with blinds and deaf and mute children. So we had all our doubts about inclusive education, and we were wondering how this blind, deaf and mute, and mentally challenged children will be managed in the nearby government school, where for the teachers, a disabled meant just a polio crippled person. Now to cut the story very short, it so happened, yes, it was all circumstantial, that these kids were made to study with normal kids of our informal education center, now which has become inclusive education center, and where in every class we have blind, deaf and mute, mentally challenged, and normal child being taught the same syllabus by the same teacher, and they appear for the exam, the similar exams. And then what all happened? It changed our viewpoint by 180 degrees. And then we began to show all what these kids showed us to everyone who was visiting our organization to make them all develop the understanding of and mindset for inclusion. Some of the viewer mentioned, "Are ye to jadu ho gaya." And then they, after that, we named this demonstration Inclusive Ke Jadu. Just before we start with the demonstration of Inclusive Ke Jadu, I need to tell you a few terms coined by us so that you can enjoy the demonstration fully. But for now, for the sake of my team, I'll have to switch over to Hindi. I think we all are comfortable with that? Okay, thank you. Hindi Bhashi Pradesh hai Madhya Pradesh. Aur Hindi Bhashi Pradesh mein jo terminology istamal ki jati hai, wahan par visually impaired ko kaha jata hai drishti badhit, hearing impaired ko kaha jata hai shravan badhit, aur mentally challenged aur multiple disabled ko manasik viklang aur bahu viklang. Ye sabhi terms hum sab agree karenge ki negative message deti hai. Bachcha ya vyakti kuch karne ka hausla to chhodi dijiye, agar ichcha ya vichar bhi kare to wo ruk jayega ki mujhe to badha hai, main to badhit hu. Wahi hum sab ka anubhav hai, and we have got that caption written all over for this IASS that everybody has something good in it. So ye jo hamara anubhav tha, hum sab ka anubhav hai, sadiyon se anubhav hai ki prakriti agar ek jagah kami karti hai to dusri jagah uski bharpai ya poorti zarur karti hai. What I mean to say is that it seems in nature everybody is entitled a fixed quantum of energy. If it is less in one form, it will be compensated in the other form. Aur yahi baat humne apne bachchon se ki, andhe bachchon se humne baat ki ki beta jab prakriti ne agar tumhe dekhne ki taqat nahi diye to sunne aur sunghne ki taqat bahut zyada di hai. Iska potential hai jise develop karna hai, yaaddash bahut achhi di hai jiska upyog karna hai. Aur humne bachchon se hi pucha कि वो कौन सा जानवर है जिसमें ये गुण होते हैं. अभी एक बहुत ही सुंदर जानवरों वाला इंक्लूजन का, इट वाज वंडरफुल. इनफैक्ट वी आल्सो हैव अ स्मॉल स्किट, इंक्लूसिव स्किट वेयर ऑल नॉर्मल एंड डिसेबल्ड चिल्ड्रन पार्टिसिपेट इन दैट. सो ऑल माय चिल्ड्रन वर सो हैप्पी टू सी दैट इंक्लूसिव स्किट. एनीवे, सो हमने बच्चों से बात की कि अगर तुम्हें प्रकृति ने देखने की ताकत नहीं दी है तो सुनने और सूंघने की ताकत बहुत ज़्यादा दी है, याददाश्त बहुत अच्छी दी है, और बच्चों से पूछा किस जानवर में ये गुण होते हैं, किस जानवर में ये गुण होते हैं.
सुनने और सूंघने की ताकत बहुत ज़्यादा होती है और याददाश्त बहुत अच्छी होती है. येस द डॉग, पर हम इनको कुत्ता ग्रुप तो नहीं बुला सकते थे, तो हमने इनका नाम रखा भो भो ग्रुप. हमें इशारा भी चाहिए क्योंकि हमारे पास कुछ ऐसे बच्चे भी हैं जो सुन नहीं सकते. सो सम अकोमोडेशन, सम अडाप्टेशन हियर एंड देयर. सो भो भो ग्रुप, अभी देखिए मैंने जैसे ही भो भो ग्रुप कहा है 80% लोगों के चेहरे पर मुस्कुराहट है. बच्चों को भी मज़ा आ जाता है सुन के भो भो ग्रुप. और जब व्यक्ति खुश होता है तो वो ज़्यादा ओपन हो जाता है टू लर्न. और जब बच्चा सुनता है भो भो ग्रुप तो उसको एक पॉजिटिव मैसेज जाता है कि मुझमें देखने के मुझ में अगर देखने की ताकत नहीं है तो सुनने और सूंघने की क्षमता बहुत ज़्यादा है और याददाश्त बहुत अच्छी है. उसी तरह हमने बात की अपने डेफ एंड म्यूट बच्चों से कि अगर प्रकृति ने तुम्हें सुनने और बोलने की ताकत नहीं दी है तो दृष्टि बहुत तेज दी है. दे हैव गॉट फिनोमिनल ऑब्जर्वेशन पावर, फिनोमिनल ऑब्जर्वेशन पावर एंड दे आर वेरी इंट्यूटिव एंड कॉन्सेंट्रेशन, क्योंकि डिस्टर्ब तो हो ही नहीं रहे. नाउ द काइट, चील बहुत ऊपर से अपना शिकार देख लेती है और बहुत उसे इंट्यूशन होता है कि वो कब तक नहीं हिलेगा और हिलेगा तो किस तरफ हिलेगा, और पूरे कॉन्सेंट्रेशन से झपट्टा मारती है तो वो शायद ही कभी फेल होती है. तो जो डेफ एंड म्यूट बच्चे हैं उनके लिए हमने जो टर्मिनोलॉजी बनाई है वो बनाई है चील ग्रुप. जब वो चील ग्रुप का इशारा देखते हैं तो दे आर रिमाइंडेड ऑफ देयर स्ट्रेंथ ऑफ हैविंग अ वेरी वेरी फिनोमिनल ऑब्जर्वेशन पावर, कॉन्सेंट्रेशन एंड देयर इंटिटिवनेस. उसी तरीके से सारी कुटिलता, जो श्रूडनेस है, वो बुद्धि से उपजती है. जो मन बुद्धि है, जो मेंटली रिटार्डेड है, वो दिल के बहुत अच्छे हैं, भोले हैं, भले हैं, तो उनका नाम है दिल ग्रुप. और जो हमारे नॉर्मल बच्चे जो सब साथ में पढ़ रहे हैं वो नॉर्मल बच्चों का नाम है सकलांग ग्रुप, क्योंकि हमारे इंक्लूसिव एजुकेशन सेंटर का नाम है सकलांग ग्रुप. सो मेहरबान कदरदान, आपके सामने प्रस्तुत है इंक्लूसिव के जादू. पहला जादू, जो वैसे तो हमारा जादू नंबर 3 है, उसका नाम है वंडरस वंडर. जी हाँ, इसके लिए मुझे एक नया शब्द ही गढ़ना पड़ा, वंडरस. देर इज़ नो वर्ड वंडरस इन इंग्लिश. अब हुआ यूँ कि एक दिन एक भो भो ग्रुप का बच्चा, नाउ आई अंडरस्टैंड यू नो वॉट भो भो ग्रुप मीन्स, भो भो ग्रुप का एक बच्चा मेरे पास आकर कहने लगा कि मैं आपको चील ग्रुप की ABCD बताऊंगा. गणेश थोड़ा आगे बढ़ जाएंगे बेटे. हम लोग कोशिश करते हैं कि भोभो ग्रुप के बच्चों को हाथ पकड़ के ना चलाएं, उन्हें आवाज़ के ज़रिए चलना सिखाएं, और काफ़ी इफ़ेक्टिव होता है, दे आर एबल टू मैनेज इट. तो ये भोभो ग्रुप का बच्चा, दैट इज़ द ब्लाइंड बच्चा, मेरे पास आके कहता है कि मैं आपको चील ग्रुप की ABCD बताऊँगा. वॉट ही मेंट वॉज अल्फ़ाबेट इन साइन लैंग्वेज. मुझे लगा मैंने कुछ गलत सुना है, क्योंकि ये बच्चा तो देख ही नहीं सकता, ये साइन लैंग्वेज सीखेगा कैसे. और मैं उससे बार बार पूछती रही ये सोचकर कि शायद मुझे समझने में गलती हो रही है या शायद उसे नहीं मालूम कि वॉट ही सेइंग, वॉट ही मेंट अबाउट इट. पर जब मैंने उससे बार बार पूछा तो वो चिढ़ गया और कहने लगा, कह तो रहा हूँ आपको कि चील ग्रुप की ABCD बताऊँगा. पूरे अविश्वास के साथ मैंने कहा बता, और उसने बिल द वंडर पार्ट ऑफ इट, उसने बिल्कुल ठीक बताई. एंड नाउ कम्स द वंडरस पार्ट ऑफ इट, मेरे मुंह से एकदम निकला तूने कैसे सीखा, और साथ आया मेंटली रिटार्डेड बच्चा बोलता है मैंने सिखाई. तो पहले आप देखें जादू, वंडर इज वंडर. अपना परिचय दो बच्चों. गणेश थोड़ा और आगे आके बोल सकता है माइक के पास जाके. मेरा नाम गणेश दिल गुरु. मेरा नाम संजय भोभो गुरु. शाबाश, बताओ तो जरा. ए बी सी डी ई एफ जी एच आई जे के एल एम एन ओ पी क्यू आर एस टी यू वी डब्ल्यू एक्स वाई जेड. एंड यू कैन सी हाउ कंसर्न इज द ट्रेनर. द ट्रेनर इज लुकिंग एट द प्यूपिल वेदर ही इज डूइंग इट परफेक्टली और नॉट.
and is supposed to be a mentally retarded child. आप में से कोई बता सकता है कैसे सिखाया होगा? हम लोग की ऑर्गेनाइजेशन में विजिट करने के लिए आते हैं कलेक्टर्स, कमिश्नर्स, इंजीनियर्स, डॉक्टर्स, IIM, IIT के लोग आते हैं, विच आर सपोज टू बी द क्रीम ऑफ द इंटेलिजेंशिया, एंड नो वन कैन आंसर दिस, टिल नाउ नोबडी कुड आंसर दिस क्वेश्चन, कैसे सिखाया होगा? उन्हें नहीं सूझ रहा है, और किसे सूझ गया? एक मेंटली रिटार्डेड बच्चे को. तो ये है इंक्लूसिव का जादू, ये है इंक्लूसिव का इम्पैक्ट, ये है इंक्लूसिव का फ़ायदा. आप उससे पूछिए उसने कैसे सिखाया होगा. एनीबडी जस्ट आस्क हिम, एनीबडी आस्क हिम कैसे सिखाया? हाथ पकड़कर. हाथ पकड़कर. ही कुड नोटिस दैट द फैकल्टी रिमेनिंग विद दिस ब्लाइंड चाइल्ड इज द फैकल्टी ऑफ टच. बताओ जरा कैसे किया? ए ए बी बी. तो इस घटना के बाद दिमाग से इंक्लूसिव को लेकर सारे जाले साफ हो गए. जितनी जोर से मैंने कहा था टू बिगिन विथ, जब हमें ये ऑफर दिया गया था कि हम इस हॉस्टल को करें और ये कि इंक्लूसिव ऐसा एक कंसेप्ट आया है, तो जितनी जोर से मैंने कहा था कि इंक्लूसिव एजुकेशन इज अ वियर्ड एंड एब्सर्ड आइडिया, अब मैं उससे 1,00,000 गुना जोर से कहती हूँ, इंक्लूसिव से ज़्यादा खूबसूरत समाज की कल्पना नहीं हो सकती. सोचिए आज से 4 साल पहले ये बच्चे और छोटे थे, एक 8 साल के बच्चे के मन में, एक 8 साल के अंधे बच्चे के मन में, सबसे पहले तो उसने कैसे सेंस किया कि उसके साथ जो डेफ एंड म्यूट हैं वो कुछ अलग तरीके से ABCD करते हैं, वो करते हैं, बोलते नहीं हैं. कैसे सेंस किया उस बच्चे ने एट द एज ऑफ 8 ईयर्स, और उसके बाद में उसके मन में ये सीखने की इच्छा क्यों कर पैदा हुई होगी, और फिर क्या कम्युनिकेशन हुआ होगा इन बच्चों के बीच, और अल्टीमेटली एक मेंटली रिटार्डेड बच्चे ने एक अंधे बच्चे को गूंगे बहरे की साइन लैंग्वेज सिखा दी. मैं अंधा गूंगा बहरा इसलिए इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि ये कहीं तुरंत हमें स्ट्राइक करते हैं, वो स्थिति को बिल्कुल स्पष्ट रूप से हमारे सामने लाते हैं. तो ये बहुत ही इस मतलब इस जादू को मैं जितनी बार दिखाती हूँ मुझे मेरे रोंगटे खड़े होते हैं. चलो शाबाश बच्चों, नमस्कार. और अब अगला जादू. एक बार फिर मैं आपको बता दूं कि ये कुछ भी हमने तैयार नहीं किया है, ये सब इन बच्चों ने तैयार करके हमें दिखाया है. ये जो जादू है इसका नाम है तिकड़ी का कमाल. यू कैन सी 3 ऑफ देम ओवर देयर. तिकड़ी का कमाल. परिचय दो बच्चों अपना. मेरा नाम धारा सिंह सार्थक ग्रुप. मेरा नाम दुर्गेश भोबो ग्रुप. इसका नाम लक्ष्मी चिल ग्रुप. आप इस स्लेट पर 2 अंकों की एक संख्या लिख दीजिए, अ 2-digit number, और उसे केवल इस डेफ एंड म्यूट बच्ची को बताइएगा, डोंट अटर इट आउट, जस्ट शो इट टू हर एंड देन यू कीप द स्लेट विथ यू. नॉर्मल बच्चे के हाथ में जो है इसे टेलर फ्रेम कहते हैं. आप लोग सब बहुत बड़ी जगह पर बैठे हैं, यहाँ बड़ी टेक्नोलॉजीज़ की बातें हो रही हैं, बट अभी हम दुर्गेश मैं बोलूँगी तब बोलना बेटा. लेकिन हम अभी भी बहुत ही प्रिमिटिव टूल्स के साथ में काम कर रहे हैं. ये टेलर फ्रेम है जिस पे ब्लाइंड गणित कर मैथ्स करते हैं. अभी आपने देखा कि एक ये जो डेफ एंड म्यूट बच्ची है इसने साइन लैंग्वेज किया नॉर्मल बच्चे को, यानी उस नॉर्मल बच्चे को साइन लैंग्वेज आती है, और उसने उसको टेलर फ्रेम पे लिखा ब्लाइंड बच्चे की तरह, और ब्लाइंड बच्चे को हैंड ओवर किया. बेटा बताओ तो क्या संख्या है? 22. आप बताएं आपने क्या लिखा. हमारे जमाने में मध्य प्रदेश में, आई थिंक शायद भारत में भी जानते होंगे, एक PC सरकार करके जादूगर होते थे. आई कैन बेट PC सरकार भी ऐसा जादू नहीं दिखा सकते.
शाबाश बच्चों, नमस्कार। यहाँ मैं एक बात कहना चाहूँगी कि जनरली नॉर्मल बच्चों के पेरेंट्स को बहुत एप्रिहेंशन होता है कि अगर उनके नॉर्मल बच्चे की क्लास में कोई डिसेबल बच्चा होगा तो नॉर्मल बच्चे की लर्निंग की स्पीड भी कम हो जाएगी. बट ऑन द कॉन्ट्ररी वॉट वी हैव ऑब्जर्व्ड दैट द नॉर्मल चाइल्ड बिकम्स मोर सेंसिटिव, मोर ऑब्जर्वेंट एंड हिज रिफ्लेक्सेस बिकम मोर शार्पर एंड फास्टर. और अब लास्ट बट नॉट द लीस्ट, इनफैक्ट वी हैव गॉट अ लॉन्ग लॉन्ग लिस्ट ऑफ डेमॉन्स्ट्रेशन बट टाइम कंस्ट्रेंट इज देयर सो वी हैव ब्रॉट जस्ट थ्री demonstration. We can have more if you want. So last but not the least, is jadoo ka naam hai tum dal dal to hum paat paat. Jab deaf and mute ne dekha ki normal, mentally retarded aur yahan tak ki blind bhi unki sign language seekh gaye to unhone kaha hum kisi se peeche rehne wale nahi hai. Hamare inclusive education center ke deaf and mute bacche ब्लाइंड की ब्रेल सीखें. परिचय दो बच्चों अपना. मेरा नाम संजय भोबो ग्रुप, इसका नाम ज्योति चिल ग्रुप. आप में से कोई भी एक इसके इसको बच्चे को एक सिंपल इंग्लिश का वर्ड बोलें. यू मीन टू से पी ई ए सी ई. ओके, पीस की स्पेलिंग आती है संजय? चलो मैं बोलती हूँ पी. अब भैया आगे बोलेंगे, आप अगली स्पेलिंग बोलो, अगला लेटर बोलो. आपको पता होगा कि ब्रेल में 6 डॉट्स का ही कॉम्बिनेशन परम्यूटेशन होता है जो स्क्रिप्ट बनाता है. सीखने नहीं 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 बात. अच्छा फिर से पूरा देखो स्पेलिंग, ये भैया बोल के बताएंगे. ठीक है, E A C P E L नहीं बोल रहे बेटा, A बोल रहे. A A C E. शाबाश बच्चों. संजय बहुत बढ़िया. ब्रेल में आपको पता है 6 डॉट्स का कॉम्बिनेशन परम्यूटेशन होता है जो स्क्रिप्ट बनाता है. सीखने वाले को हर लेटर का ब्रेल डॉट नंबर याद करना होता है जो इस बच्ची ने अपनी मर्जी से, कहीं किसी को कुछ फोर्स नहीं किया जाता, पर वो खुद ही उसने अपनी मर्जी से, अपनी इच्छा से इसे सीखा. और आपने देखा कि वो बच्चा जो ब्लाइंड बच्चा जो है हर लेटर का ब्रेल डॉट नंबर बताता है. संजय मुझे वहीं से बता पी का क्या है. संजय 1 2 3 4 और ये करने के बाद उसने हाथ नीचे किया, इसका मतलब एक लेटर पूरा हो गया. उस बच्ची ने लिखा, लिखने के बाद अगर आप लोगों का ध्यान गया हो उसने कुछ फोनेशन किया जिससे ब्लाइंड को सिग्नल मिल गया कि उसने अपना लेटर लिख लिया है और उसने अगले लेटर का ब्रेल डॉट नंबर बताना चालू किया. तो इस तरीके से बहुत सारे डेमॉन्स्ट्रेशन इन बच्चों ने खुद तैयार करके हमको आकर बताएं. और ये इन बच्चों ने ये जो हमें दिखाया है इससे हम लोग जान समझ सके ना केवल इनकी कैपेबिलिटीज़, पोटेंशियल्स एंड हाई स्पिरिट्स बट ऑल्सो द स्ट्रेंथ एंड ब्यूटी ऑफ इंक्लूशन. थैंक यू फॉर लेटिंग बी हियर. थैंक यू. Oh.